भाभी मेरी शादी करवा दो अपनी बहन से। ओ मेरी मम्मी पापा तो शादी करवा ना रहे, तुम ही करवा दो अपनी बहन से मेरी शादी भाभी। अरे देवर जी, तुम हमारी बहन को खर्चा नहीं झेल पाओगे। ओ भाभी मैं झेल लूंगा तुम्हारी बहन को खर्चा, तुम बस मेरी शादी करवा दो, नहीं तो तुम्हारी बहने लेके भाग जावे वो। अरे देवर जी, मेरी बहनें बहुत खतरनाक है, तुम मेरी बहनें झेल नहीं पाओगे। अरे भाभी मैं झेल लूंगा, खर्चा पर्चा सब उठा लेंगे बाको, तुम बस मेरी शादी करा दो एक बार प्लीज भाभी, मान जाओ ना। मैं घर वाले तो मेरी सुनना रहे, तुम तो मेरी सुन ले। अरे देवर जी मैं कैसे करा दो तुम्हारी शादी, तुम कछु काम धंधो तो करता ना है। अरे भाभी तुम मेरी पीले में क्यों ना समझते हैं, तुम बस मेरी एक बार शादी तो करा दो, तुम्हारी बहने में रानी की तरह रखेंगे, रानी की तरह। अरे देवर जी तुम्हारी नियत में वो कछु खोट लग रहा है, मैं ना करा सकते अपनी बहन की शादी तुम्हारे संग। भाभी